अगर आपके पास मनी प्लांट की एक ही कटिंग है और उससे आप बहुत सारे प्लांट बनाना चाहते हैं या बुशी प्लांट तैयार करना चाहते हैं तो ध्यान रहे कटिंग को कभी इस तरह से सीधा प्लांटर में ना लगाएं, बल्कि कटिंग को इस तरह से पॉटिंग मिक्स में रखकर उसे मिट्टी से कवर कर दें। नोड वाला हिस्सा अच्छे से पॉटिंग मिक्स में दबाने के लिए आप हेयर पिन की भी हेल्प ले सकते हैं। आपकी कटिंग में जितनी नोड होंगी उतनी ही न्यू ब्रांचेस निकलेंगी, जिससे आपका प्लांट बुशी होता जाएगा। या फिर आप नोड्स को काट कर इस तरह से भी मिट्टी में